See, the respect the religious scholars because they are wise children of the Prophet in the words. Akrimul ulama fa innahum warathatul anbiya. That's why I'm taking balis from foods of ulama and start our conversation by these words. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil kareem amma ba'd. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم عقيدة محبة کے ساتھ مرکز عقيدة ارواح نافذہ جناب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم کی بارگاہ میں درود شریف پڑھیں اللهم صل على سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحبہ بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ابھی تک شوراؤں سے فرمائش ہوتی تھی اب خطبہ سے بھی فرمائش ہونے لگی اور میری نظروں کے سامنے میں دو فرمائش ہیں ایک ہے ایک شاعر جسے میں پیار کرتا ہوں علامہ صابر حسین مجاہدی کی فرمائش اور ایک نقیب جسے میں لوب کرتا ہوں اختر ضیائی صاحب کی فرمائش اور اپنی تقریر شروع کرنے سے پہلے میں یہ بتا دوں کہ شاعروں نے مداحوں نے آدم سے لے کر ابھی تک اور قیامت تک یہ سلسلہ چلتا رہے گا کہ مدح مصطفیٰ میں اشعار وہ کہتے رہیں گے اچھے اچھے شعر کوئی ہاتھ کی تعریف کرے گا کوئی پاؤں کی کوئی آنکھ کی کوئی ناک کی کوئی زبان کی کوئی پورے وجود کی مگر ایک شعر جو میں نے پڑھا دو شعر مجھ کو یاد ہے ایک دنیا کا سب سے مہنگا شعر اور ایک دنیا کا سب سے مدح مصطفیٰ میں ہائی شعر جو سب سے مہنگا شعر ہے ایک شعر 2 لاکھ کا اور باضابطہ دیے تھے بھائی 2 لاکھ روپے امیر معاویہ نے دیے تھے 2 لاکھ روپے اور یہ تاریخ میں آپ لوگ کو بتا دوں امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے اعلان کیا کہ تم میں سے کوئی ایسا شاعر جو مجھ کو شعر سنائے اور پہلے مصرے کا معنی پہلے ہی مصرہ میں پورا ہو جائے ایسے اشعار سنائے تو کوئی نہیں کھڑا ہوگا ایک شاعر نے ہمت کی کہا حضرت میں سناؤں گا وہ تھے عبداللہ بن زبیر رضی اللہ کہا یہ افصح الفصحا ہے یہ سنا لے گا اور انہوں نے شعر سنائے تھے اور 3 لاکھ درہم دیا تھا ان کو امیر معاویہ اچھا انہوں نے شرط بھی رکھی کہ شعر سناؤں گا ایک شعر پر 1 لاکھ درہم لوں گا کا منظور ہے تو 3 شعر سنائے تھے اس میں سے ایک شعر یہ تھا بلوت الناس قرنا بعد قرن فلم ارى غير خيال وقالي دوسرا شعر تھا ولم ارى في الخطوب اشد وقعا واصعب من معادات الرجال اور تیسرا شعر تھا وَذُقْتُ مَرَارَ الْأَشْيَاءِ تُرًّا فَمَا تَعْمُنْ أَمَرْهُ مِنَ السُّوَالِ اس کو ہمارے علماء سمجھیں گے معنی آپ لوگ کو نہیں بتاؤں گا لیکن یہ دنیا کا سب سے مہگا شعر ہے 3 شعر 3 لاکھ درہم اسی وقت نکال کے دیا تھا امیر معاویہ نے آج تک میں دیکھ رہا ہوں کوئی ایسا آدمی جو شاعر کو اتنا نظرانہ دیتا تو امیر معاویہ کا وہ دور میں یاد کر لیتا مگر آج تک کوئی اتنا بڑا شعر رقم نہیں وہ امیر معاویہ کی سنت کو زندہ کرنے کی ہمت ہی نہیں کسی کے اندر اور جو سب سے مدح مصطفیٰ میں سب سے ہائی شعر ہے وہ ہے وہ احسن منک لم تر قط عینی واجمل منک لم تلد النساء یا رسول اللہ آپ سے زیادہ بیوٹیفل پرسن میری آنکھوں نے دیکھا نہیں یا رسول اللہ آپ سے زیادہ گڈ لک اینڈ ہینڈسم دھرتی پہ کسی ماتا نے آج تک جنا نہیں پہلا والا مصرہ قابل قبول ہے باسدیو پور میں ایک آدمی پیدا ہوا اور اس نے دیکھا چند لوگوں کو اور یہ کہا میری آنکھوں نے آپ سے زیادہ خوبصورت نہیں دیکھا ہو سکتا ہے کیونکہ اس کی آنکھوں نے دیکھا ہی کتنے لوگوں کو 500,000, 2,000, 10,000, 1,00,000, 2,00,000, 3,00,000 لیکن دوسرا والا روئے زمین پر کسی ماں نے آپ سے زیادہ خوبصورت بچہ نہیں پیدا کیا اس کے لیے چاہیے ہر ماں کے بچے کو آپ نے دیکھا ہو اس لیے یہ دعویٰ اسی وقت قبول ہوگا جب کہ آپ کے پاس ایسی دلیل موجود ہو
जिसकी बुनियाद पर ये कहा जा सके कि फला आदमी ने हर माई के लाल को देखा है, हर माँ के बच्चे को देखा है, कोई बच्चा उससे छूटा हुआ नहीं है। हजरत हसन का मदह मुस्तफा में ये शेर है, इससे ऊंचा कोई शेर हो ही नहीं सकता, क्योंकि आगे उलूहियत शुरू हो जाती है। नीचे मुस्तफा की जात है, उलूहियत से नीचे मुस्तफा है, मुस्तफा के ऊपर बस एक ही स्टेप है उलूहियत का, जहां अल्लाह तबारक व तआला है। इससे मदह मुस्तफा में इससे ज्यादा हैवी शेर हो ही नहीं सकता। हसन बिन साबित, हम सुन्नी मुसलमान आपकी बात मान लेंगे, क्योंकि आप सहाबी हैं, आपने नबी को देखा चलते फिरते उठते बैठते खाते सोते पीते। लेकिन दुनिया के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ डरबन भी है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ लीबिया भी है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ जजायर भी है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ अमेरिका भी है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया भी है, जहां अमित शाह और योगी मोदी जैसे लोग रहते हैं, सुप्रीम कोर्ट जिसके अंडरटेकिंग है, उसके कहने से हो सकता है पूछ लिया जाए सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के जरिए, हसन बिन साबित डिड यू सी फेस ऑफ आदम अली सलाम, रिप्लाइड नो। डिड यू सी फेस ऑफ मूसा अली सलाम, रिप्लाइड नो। डिड यू सी फेस ऑफ न्यूटन साइंटिस्ट, रिप्लाइड नो। डिड यू सी फेस ऑफ माइकल जैक्सन, रिप्लाइड नो। डिड यू सी फेस ऑफ आइनस्टाइन, रिप्लाइड नो। डिड यू सी फेस ऑफ पीपल ऑफ वासुदेवपुर, रिप्लाइड नो। डिड यू सी फेस ऑफ पीपल ऑफ इंडिया, रिप्लाइड नो। डिड यू सी फेस ऑफ पीपल ऑफ श्रीलंका, रिप्लाइड नो। डिड यू सी फेस ऑफ पीपल ऑफ नेपाल, रिप्लाइड नो। देन हाउ कैन प्रूफ द प्रोफेट ब्यूटीफुल देन ऑल अंबिया देन ऑल मैसेंजर देन ऑल ह्यूमन काइंड। एक नबी को देखा और इतना बड़ा दावा कि इस जैसा खूबसूरत रूए जमीन पर किसी मां ने बच्चा ही नहीं पैदा किया। हाउ कैन प्रूफ फ्रंट सुप्रीम कोर्ट ऑफ द वर्ल्ड, यू हैव एनी प्रूफ, यू हैव एनी चैलेंज, यू हैव एनी आई विटनेस। हजरत हसन बिन साबित तसव्वुरात की दुनिया में वासुदेवपुर के सुन्नी मुसलमानों की कलाई पकड़कर रहनुमाई करते, हबीबियो डोंट वरी फॉलो मी, आई हैव वन आई विटनेस, लेट्स गो टुवर्ड्स लीडर ऑफ एंजल्स नेम्ड जिब्रील अली सलाम से चल के पूछ लेते हैं। जिब्रील अली सलाम, आपकी बारगाह में एक अरीजा है, क्या आपने दुनिया के हर इंसान को देखा? कहां देखा ना, क्या आपने लंदन अमेरिका बर्तानिया इटली सिसली डरबन जर्मन सबको देखा? कहां देखा ना। हजरत जिब्रील कहते हैं, तमाम नबियों को मैंने देखा है, कयामत तक के इंसानों को मैंने देखा है, जमीन को उलट पलट करके देखा है, कल्लबतुल अर्दा मशारिकहा व मगारिबहा लम अजिद रजुलन अफजल मिन मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ईस्ट वेस्ट साउथ नॉर्थ, यहां तक के जमीन को उलट पलट के जिब्रील अलैहि सलाम ईस्ट वेस्ट साउथ नॉर्थ को देखा। बात लॉजिकली है, जमीन को उलट पलट करके क्यों देखा? हजरत जिब्रील अली सलाम की तरफ से जवाब होगा, साहिल इस सवाल का जवाब तुम्हें 1400 साल के बाद में समझ में आएगा, जब गूगल का जमाना होगा, ट्विटर का दौर होगा, कोरोना वायरस होगा, एंटीवायरस का धमाल होगा, www. के जरिए पूरी दुनिया को ग्लोबल विलेज में कंट्रोल कर लिया गया होगा, इंसान रेडमी चलाएगा, रियल चलाएगा, ओप्पो चलाएगा, सैमसंग चलाएगा, इंसान आईफोन के जरिए लाइव अमेरिका को देखेगा, लाइव मक्का मदीना को देखेगा, लाइव वेस्ट इंडीज में होने वाले मैच को देखेगा, फुटबॉल हो या क्रिकेट हो, पूरी दुनिया को इंसान घर बैठे वासुदेवपुर के एक देहात में रहकर देख लेगा। ऐ इंसान, मेरी बात तुम्हें उस वक्त समझ में आएगी जब दुनिया के अंदर एक इंसान शटल स्पेस की ईजाद करेगा, रॉकेट की ईजाद करेगा और जमीन को छोड़कर खलाओं में परवाज करेगा, और परवाज में खलाओं में जाकर के वहां प्लाटिंग काटने की बातें करेगा, ऑक्सीजन पैदा करेगा, कार्बन पैदा करेगा, हाइड्रोजन पैदा करेगा, नाइट्रोजन पैदा करेगा, फास्फोरस पैदा करेगा, इंसान स्पेस में जाकर के नई जमीन को ढूंढेगा, नए गोले, नए थाले, नए प्लेनेट, नए सज्जारे को तलाश करके लाएगा। और ऐसे माहौल में हो सकता है आइंस्टाइन की ओर
बुला दे, नए प्लेनेट से, नए थाले से, नई मखलूक एलियन का चेहरा पेश कर दे, और मीडिया के जरिए बिकाऊ मीडिया, बिके हुए मीडिया, जर के पुजारी मीडिया, अबुल हवस मीडिया, हरीस मीडिया, किजाब और झूठा चैनल वाले रातों रात उसे शो कर दे दुनिया के अंदर, ये हमने फला प्लेनेट पे देखा है जो नबी से ज्यादा स्मार्ट है, नबी से ज्यादा खूबसूरत है। ए हसान बिन साबित, तुम्हारा दावा बातिल है। बासदेवपुर के सुन्नी मुसलमानों, तुम्हारे सहाबी हसान का दावा खाक में मिल गया, क्योंकि उनके जमाने में रॉकेट नहीं था, सटल स्पेस नहीं था, मिसाइल मैन नहीं था, स्पीड और तेज रफ्तार गाड़ियां नहीं थी, इसलिए उनका कहना बातिल है। फला प्लेनेट पे आज तक कोई गया ही नहीं, बस ये एतराज होने वाला था। इस एतराज को पैदा होने से 1400 साल से भी पहले हजरत जिब्रील अली सलाम ने उसकी छाती पर हुस्ने मुस्तफा की आखिरी कील ठोकते हुए सिर्फ और सिर्फ जमीन को ईस्ट वेस्ट साउथ नॉर्थ नहीं देखा, सिर्फ दुनिया ही को नहीं देखा, बल्कि कल्लबा युकल्लबो तकलीबन बाबे तफ़ईल का एक अलग से पावर है, जिस पावर का माना बोल रहा है कि मैंने जमीन ही को नहीं, मैंने जमीन की तरह दूसरे हर प्लेनेट को देख लिया है, मैंने मरकरी, वीनस, मार्स, जुपिटर, सैटर्न, उरानूस, नेपच्यून, प्लूटो, आसमाने अव्वल, आसमाने सानी, आसमाने सालिस, चौथा आसमान, पांचवा आसमान, छठवा आसमान, सातवा आसमान, पहला तबक जमीन, दूसरा तबक, तीसरा तबक, चौथा तबक, पांचवा तबक, छठवा तबक, सातवा तबक, दुनिया का कोई कोना कोना मैंने नहीं छोड़ा। हजरत जिब्रील अली सलाम ने चप्पे चप्पे को छान मारा, और उसके बाद जो जजमेंट दिया है उसकी तर्जमानी अगर कोई मदरसे का इमाम करता तो आप ये कहते कि मदरसा ताहिरिया में रहने वाले इमाम साहब और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर में जमीनों आसमान का फासला है, क्योंकि दोनों की लाइनें अलग अलग है। एक मदरसा ताहिरिया वाला अली बातासा जीम हाखा दाल दाल राजा सीन शीन सा गौ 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 फा गौफ काफला मीम नून वाव हाल वलिम हमजा या वाला है। इससे पढ़ने वाला नाजरा खां हाफिज कारी आलिम मुफ्ती मुहक्किक मुदब्बिर मुजद्दिद मुफस्सिर मुशर्रिह गौस अब्दाल मातिन बनता है, जबकि ऑक्सफोर्ड वाला ए बी सी डी एफ जी एच आई जे के एल एम एन ओ पी क्यू आर एस टी यू वी डब्ल्यू एक्स वाई जेड वाला नर्सरी टेंथ ग्रेजुएशन बी यू एम एस बी एम एस एम बी बी एस एम डी आई एस आई पी एस बैरिस्टर कलेक्टर राजदूत बनता है, ए पी जे न्यूटन आइंस्टाइन बनता है, दोनों की लाइनें अलग अलग है। कैसे हम मदरसा ताहिरिया वाले की बात मान ले? अगर धाम धाम नगर के जामे मस्जिद का इमाम बोले फिर लोग यही कहेंगे जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी का वाइस चांसलर और मस्जिद धामनगर के जामे मस्जिद के इमाम की लाइनें अलग अलग है, इसलिए उनकी बात कैसे मान ली जाएगी? जो जिस लाइन का एक्सपर्ट हो उस लाइन में उसी की बात मानी जाती है। कपड़े के अंदर कितने बटन आएंगे कुर्ते में, दर्जी की बात मानी जाएगी। कोट में कितनी सिलाई होगी, दर्जी की बात मानी जाएगी। कुआं में कितना पानी है, पानी के इंजीनियर की बात मानी जाएगी। 10x10 के मकान में कितने एमएम का सरिया लगेगा, इंजीनियर की बात मानी जाएगी। जो जिस लाइन का होगा उसी लाइन की बात मानी जाएगी। परवरदिगार आलम ने जिब्रील अलैहि सलाम की तर्जमानी करने के लिए एक ऐसे इंसान का इंतखाब फरमाया जो इंसान अपने वक्त में न्यूटन का भी बाप है, आइंस्टाइन का भी बाप है, डार्विन भी जिसके सामने प्राइमरी का स्टूडेंट है, एपीजे जिसके सामने घुटना टेक देता है, स्टीफन कर्लियोन जिसके सामने तिफले मक्तब नजर आता है, तमाम साइंसदानों का बाप बनाकर, बल्कि ये कह ले दोनों लाइन का एक्सपर्ट बनाकर, दोनों लाइन का डॉक्टर बनाकर, दोनों लाइन का इंजीनियर बनाकर, दोनों लाइन का माहिर बनाकर, दोनों लाइन का हाकिम बनाकर, दोनों लाइन की बादशाहत देकर परवरदिगारे आलम ने 1272 हिजरी 14 जून 1856 ईस्वी में बरेली की धरती पर इमाम अहमद रजा खान को एक तरफ मुजद्दिद बनाया तो दूसरी तरफ तमाम साइंसदानों का हाकिम बना के जलवागर किया। इमाम अहमद रजा ने जिब्रील अली सलाम की तर्जमानी की और दुनिया की अदालत में गवाही दी, ए लोगों हुस्ने मुस्तफा पर हमारे पास चश्मदीद गवाह आ
आज भी जिंदा है, जिंदा जिब्रील अली सलाम मरे नहीं है। जहां पहले रहते थे वही आज भी रह रहे हैं। जाके सिदरा पे देख लो, जिब्रील अली सलाम मौजूद है, पूरी दुनिया उनकी निगाहों के सामने में है। आई विटनेस चाहिए तो लो, जिब्रील की तर्जमानी बाइली का इमाम करते, यही बोले सिदरा वाले जमाने जहां के थाले, यही बोले सिदरा वाले जमाने जहां के थाले, सभी मैंने छान डाले तेरे पाए का नप। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अज़मते मुस्तफा। मेरी दो गुफ्तगु के तीन डॉट, एक का नाम है एंटीवायरस, एक का नाम है नई नस्ल की तहरीक, और एक का नाम है कुर्ब क़यामत। ये तीन पॉइंट दुनिया के अंदर, यही मोबाइल ले लीजिए, उसके अंदर एक हार्डवेयर होता है और दूसरा सॉफ्टवेयर होता है। बहुत आसान है, जिसको हम पकड़ते हैं ये हार्डवेयर है, और दूसरी दिखता है। जैसे ये लिखा है देखिए, 1:28, 58 मिनट, इसको आप पकड़ नहीं सकते, इसको कहते हैं सॉफ्टवेयर। हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का वजूद फंक्शन चलाने के लिए हुआ है। ऐसी ही कुदरत की कंपनी के बेशुमार प्रोडक्शन है, उसमें इंसान सबसे स्टैंडर्ड प्रोडक्ट का नाम है इंसान। इसके अंदर भी दो पार्ट है, हार्डवेयर जिसको जिस्म कहा जाता है, एबल टू टच एंड सी, यू कैन वॉच मी, यू कैन हग मी, यू कैन लुक मी, यू कैन सी मी, यू कैन पार्ट्स ऑफ बॉडी, माय पार्ट्स ऑफ बॉडी एबल टू टच एंड सी, दैट इज अ हार्डवेयर, जिसे देखा और छुआ जा सकता है, और जिसे नहीं देखा जा सकता, जैसे रूह सोल, उसे सॉफ्टवेयर कहते हैं। और अल्लाह ने जिस्म और रूह दोनों को बनाया है प्रोग्राम चलाने के लिए, और उस प्रोग्राम का नाम है ईमान, उस प्रोग्राम का नाम है इस्लाम, उस प्रोग्राम का नाम है इश्क़े मुस्तफा, उस प्रोग्राम का नाम है मोहब्बते मुस्तफा, उस प्रोग्राम का नाम है उल्फते औलियाए किराम, उस प्रोग्राम का नाम है अकीदते सहाबाए किराम। और इस प्रोग्राम को चलते चलते हमारा अल्लाह जानता है, इस प्रोग्राम को डैमेज करने के लिए जस्ट लाइक कंप्यूटर, लैपटॉप, टैबलेट, मोबाइल फोन, वायरस बन के मुनाफिक आएंगे जो ईमानी प्रोग्राम को डिस्ट्रॉय करेंगे। कुछ मुनाफिक के बाद में मोतजिला आएंगे वायरस बन करके, मोतजला के बाद में दहरिया आएंगे, जबरिया, पादरिया, नेचरिया, कादियानिया, वहाबिया, दयाबना, ये सब के सब ईमान के वायरस है, अकीदे के वायरस है, मोहब्बते मुस्तफा के वायरस है, इश्क़े मुस्तफा के वायरस है। और जिस तरीके से वायरस पैदा होता रहता है, जैसे कोरोना वायरस अभी नया नया आया है, अल्लाह ने हर जमाने में वायरस को खत्म करने के लिए, वायरस से बचने के लिए एंटीवायरस को बनाया है। अल्लाह ने एंटीवायरस को बनाया है, क्योंकि जब वायरस आता है तो पता नहीं चलता है कि ये वायरस है। बॉडी ये समझती है ये अपना भाई है, पार्ट ऑफ बॉडी है, जिस्म का एक हिस्सा है, आने दो बॉडी में, आने दो, आने दो, आने दो। जब अंदर आके वो भंग करता है सिस्टम ऑफ फंक्शन को, तब पता चलता है, अरे नहीं यार, ये तो बीमारी है, ये तो पार्ट ऑफ बॉडी नहीं है। और याद रखिएगा, आप बॉडी की एक आदत है, उसके खिलाफ जो चीज बॉडी में दाखिल होगी बॉडी एक्सेप्ट नहीं करती है। जैसे यकीन न हो तो एक लकड़ी उठाए और यहाँ पे चुभो दे, देखे सूज जाएगा। वो सूजता क्यों है? क्योंकि बॉडी कहती है ये अपना भाई नहीं है, इसे बाहर कर दिया जाए। लकड़ी अपनी बॉडी का हिस्सा नहीं है, रिश्तेदार नहीं है, ये अपना करीबी वाला नहीं है। बल्कि यहाँ की चमड़ी काट के यहाँ लगा दे तो सूजता नहीं, सर्जरी पास, यहाँ बाजाब्ता किया जा रहा है, मगर वही लकड़ी निकाल के यहाँ डाले, थोड़ा सा तिनका के बराबर सूजन हो जाती है, और उस वक्त तक जख्म ठीक नहीं होगा जब तक उस तिनके को निकाल ना लिया जाए, क्योंकि ये बाहर का है, ये अंदर वाला नहीं है, बाहर वाला है। इसी को वायरस कहा जाता है। स्टार्टन वायरसों को बॉडी समझती है ये अपना भाई है, बाद में जब पता चलता है, जब वो अपनी खलवत में जाते हैं तो ये कहते हैं मैं मुसलमानों को बेवकूफ बना रहा था,
उनके ईमान को छीन रहा था, उनके अकीदे को डिस्ट्रॉय कर रहा था, तब पता चलता है ये अपना नहीं है। तौहीद और रिसालत के शहदाइयों, जिस तरह हर दौर में नए नए वायरस आए, अल्लाह ने उन वायरसों से निमटने के लिए हर जमाने में एंटीवायरस को जलवागर किया है। जैसे उमर बिन अब्दुल अजीज आए, जैसे इमाम बुखारी आए, जैसे इमाम आजम आए, इमाम मुस्लिम आए, जैसे मुजद्दिद अल्फसानी आए, जैसे औरंगजेब आए, जैसे इमाम अहमद रजा खान आए, जैसे मुजाहिद मिल्लत आए, और अभी जदीद वायरस जिस तरीके से कोरोना है, और कोरोना वायरस का इलाज कुछ मुल्कों ने निकाल लिया, कुछ मुल्क तैयारियां कर रहे हैं। तौहीद और रिसालत के शहदाइयों, अकीदे के वायरस